आराम कर लीजिए, ठीक है, एकदम रिलैक्स रहिएगा, ठीक है। लंबी सांस भरेंगे सीने में, डीप ब्रीथ करना, ठीक है। लंबी सांस भरेंगे, छोड़िए, सांस भरिए सीने में, छोड़िए छोड़िए, फिर से ढीला छोड़िए, ढीला छोड़िए, ढीला छोड़ दीजिए। लंबी सांस भरिए, छोड़िए, बस, पीछे छोड़िए, कोई दिक्कत नहीं। लंबी सांस भरेंगे, छोड़ेंगे, छोड़िए, फिर से, ठीक है ना, आराम होगा। ठीक है, अब मेरे तरफ करवट करेंगे, पीछे थोड़ा सा पीछे, मेरे तरफ करवट लीजिए, करवट लीजिए, पैर फोल्ड करेंगे ऐसे, ठीक है, रिलैक्स लेटेंगे, ठीक है, बॉडी को रोज करिए, ठीक, हाँ एकदम ऐसे ये हम वॉक करना है, ठीक है। लंबी सांस भरेंगे, छोड़ेंगे, ठीक है, सीधा लेट जाइए, एकदम लूज छोड़ देंगे, ठीक है। लंबी सांस भरेंगे, छोड़ेंगे, लंबी सांस भरेंगे, छोड़ेंगे, लंबी सांस भरेंगे, छोड़ेंगे, ठीक है, लंबी सांस भरेंगे, छोड़ेंगे, ढीला, ठीक है, उठ के देखिएगा, सीधा उठिए, सीधा बैठेंगे, ठीक है, ठीक है, ढीला एकदम, ठीक है, हाथ को दे देना, ठीक है, ढीला छोड़ दीजिए, ढीला छोड़िए, ढीला छोड़ना है, ढीला छोड़िए, कुछ नहीं करना है, हाथ लटकाइए, आप नहीं, शरीर नहीं, सीधा एकदम शरीर को रोक कर रखना, ठीक है, एकदम लूज, ढीला करिए, फिर से ढीला, ढीला ढीला, ढीला,